स्विमिंग भी करनी है मंगला डैम के अंदर, ए चेक कर सकते हो। खान साहब स्विमिंग करने पे पहले अस तक कैसी मच्छी लभने पे, ठीक है। ए चेक करो पारू ला रहा है माशाल्लाह। नाज़रीन चेक कर सकते हैं किस टाइम असा दरिया ने बिल्कुल दंदे आई गए जिसकी किनारा आखने, ठीक है। और इतो व्यू चेक करो माशाल्लाह कितना खूबसूरत है मंगला डैम आज़ाद कश्मीर ना, चेक कर सकते हैं, ठीक है। ए तक तको नाज़रीन निक्की मछली लगी खान रही तो इसकी हूँ वापस जो पानी छोड़सा, ठीक है, क्योंकि निक्की जी है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसकी छोड़सा जी पानी ने बिच ए तक सकने। छोटी जी मछली है खान रहा है जी डडियाल तो इन्हों को पूछने कि किस टाइम ये भी तक सकने, ये भी तक सकने। ए जनाब यासर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, सा सुनाओ? अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब बंदे बाने ने भाई, कोई आना 100 दाना पौड़िया, कोई आना 80 पौड़े ने। सही है। तो असा तो जदों भी आए खाली गए हैं, बस कोई खाने वास्ते लभी जानी छोटी मोटी। सही है। तो मैं आना पता नहीं बंदे झूठकियां मारने ने। सही है। इन्हों को माफी दे। सही है बंदियां कोलों, ठीक है। असा तो रोज ही अचने, बस कोई ना कोई खाने वास्ते कोई किलो 2 किलो 3 किलो ही जानी है माशाल्लाह। सही है, निजाम चल आंडी रोटी हो जानी है जबरदस्त जी अल्हम्दुलिल्लाह। सही है। बकाया जनाब अली तक ही कनो। कितना टाइम हो गया वहाँ? ए कोई 10 मिनट होए ना। मसे आए हो ऐसा मतलब है? कितनी देर हो गई वहाँ? कोई घंटा की होया है जी। घंटा आया। कोई चाल छाल आई है? होई है चाल पर होली हुई है। होली हुई है, ठीक है। बिल्कुल जी उधर आए तो मच्छी पौड़ी खड़ी। कितनी मच्छी पर लपड़ी ने उधर है? 1 किलो की नहीं ऐसी मल्ली दा 1-2 किलो नहीं। 1 किलो नहीं देख 2 किलो नहीं। हां 1-2-3 ते कोई आने कोई खराक शराक भी लगनी उस लाने या बगैर खराक लपने हैं? ना कल मारी सी पोटा खराक। सही है। 12-14 दाने लगे। 12-14 दाने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मेज़बान मोहम्मद शाहज़ेब एक दफ़ा साल एक नई वीडियो जा रहा हूँ। उम्मीद करना है कि सारे भैन भरा ठीक हो। सो अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और इस वक्त असा मौजूद है जी मंगला डैम आज़ाद कश्मीर पर। चेक कर सकते कि इत्थे जो जानवर वगैरह बकरियां वगैरह चरनियां पियां माशाल्लाह। जो अज वैदर है ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। तो हूँ जुल्ले बुन डैम वाली साइड पर दसने मंगला डैम ना कुछ खूबसूरत जहा नज़ारा। पता है कि अजकल मंगला डैम की हलचल काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा आवाम वीडियो तकनी रिक्वेस्ट करनी है कि तुम मंगला डैम की वीडियोज़ भी बनाओ। तो ऐ तक सकने हो माशाल्लाह। इतना बकरियां का डेविड जोड़ा वो चरना पाया, ठीक है। इस वक्त जो घास वगैरह काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि सावन का मौसम है। तो हरियाली भी काफ़ी ज़्यादा है माशाल्लाह। उन जुल्ले बुन डैम वाली साइड पर तुसें दसने मंगला डैम आज़ाद कश्मीर। तो दसने पानी वगैरह कुत्थें जियां पुछया और काफ़ी ज़्यादा आवाम जी मछलियां पकड़नी पी है। ये भी दसा कि शिकार वगैरह लगना है कौन अच्छा सा नाल मुकम्मल वीडियो तक। कह रहे हैं अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल की लाजमी सब्सक्राइब करो। नाज़रीन तक इतना बड़े बड़े पत्थर पे तक सकते माशाल्लाह, बहुत वजनी है, हिलना भी नहीं पिया। लाई उड़िया तको कितना बड़ा है, ज़मीन भी काफ़ी ज़्यादा सी, ठीक है। ऐसा कर सकते तो जुलने मस्जिद डैम वाली तरफ और दसने कि खूबसूरत जहा नज़ारा। नाज़रीन माशाल्लाह चेक कर सकते हो कि काशा मोलिया वा जिसने तू व्यू जरा काफ़ी ज़बरदस्त है। और मस्जिद इस साइड पर तक सकने हो ये सारी इतना ग्रीनरी है। तो जुलने अगे डैम वाली तरफ नाज़रीन चेक कर सकते कि इस वक्त असा डैम ने बिल्कुल करीब आई गया और पानी पहले निस्बत काफ़ी ज़्यादा चढ़िया, बारिशां भी काफ़ी ज़्यादा हुई जिसकी वजह तो पानी ने लैवल च काफ़ी ज़्यादा इजाफा आया। इत्थे तक सकने हो कि मछुआ पिया वा जिसकी कश्ती भी आखने, ठीक है। इस वक्त इसकी मरम्मत की ज़रूरत है, चेक कर सकने हो, चेक करो, ठीक है। तक सकने इस टाइम ये जो थे सुराख वगैरह आए हुए और इसकी मरम्मत की ज़रूरत है। इधर ही चेक कर सकते कि ये जरा किलशिल उखड़े हुए ए चेक करो मछुआ। तो हूँ जुलने अगे मस्जिद बुन्नी साइड पर और तकने शिकार वगैरह क्या लगा पहला जासा इस साइड पर, ठीक है, फिर वापसी मुड़सा जासा इस साइड पर, ठीक है। तो इतों तक सकने कितनी हाइट है, पानी बिल्कुल ऊपर इस जगह के ऊपर ला जाए, लेकिन ये जिस टाइम पानी ऊपर होना ना तो बाज़ कल बंदे इतने थे नहाने वगैरह है। तो ये जो जगह होनी ना बिल्कुल तो किसी स्लोप है। तो बाज़ बंदे की तरने की जाँच को नहीं होनी तो वो समझने कि पानी बुन लैवल है, जगह जी हमवार है। बट ये होना कि वो स्लिप हो जाने जिसकी वजह तो
हर साल मंगला डैम विच काफ़ी ज़्यादा अमवात भी लाक होनियां तो इस तो बचा जाई सके। इस पैगाम की ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि असानी जी आवाम है जिसकी नहीं इस बारे इलम उन्होंने इलम हो जाए। और इस साइड भी तक सकते हो कि कितनी हाइट है। ये जरा सकी नज़र आई रहा सी जगह ये अगे लगनी चाहिए तो ग्राउंड नाल हाई स्कूल ग्राउंड नाल तो हूँ जुलने अगे मजीद इस तरफ तकने क्या कोई सूरत हाल है। शिकार है नहीं कोई शिकार हो ही रहा कोई कोई मछली वगैरह आवाम लपड़ी दी है यानी तो अच्छो सा नाल तुसा कि अगे दसने मंगला डैम ना खूबसूरत जहा नज़ारा इस टाइम बिल्कुल अस मंगला डैम ने किनारे पर आई गए जी चेक कर सकते हैं माशाअल्लाह। नाज़रीन अस जा रहे हैं मंगला डैम की तरफ ठीक है चेक कर सकते हैं इस साइड पर भी बड़ा ही खूबसूरत व्यू है इस वक्त मंगला डैम ना ए तक नाज़रीन निक्की मछली लगी खान रही तो इसकी हूँ वापस जो पानी छोड़सा ठीक है क्योंकि निक्की जी है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसकी छोड़सा जी पानिया ने ए तक सकने छोटी जी मछली है खान राय भी डडियाल तो इन्होंने को पूछने कि किस टाइम ने आए वे ए तक जी मछली जी है वो आज़ाद करी ओड़ी। अस्सलाम वालेकुम खान साहब क्या हाल है? ठीक ठाक है। इधर तको ना जनाब ऑडियंस असानी नाजरीन इधर तको तो कितना टाइम है गए वहाँ 1 बजे 1 बजे नहीं आए हो जी। सही है। कोई शिकार वगैरह लगा ने कोनी? जी लगा। क्या चीज़ लपड़ी ने? सप्पल पोड़े ने। सप्पल आओ छापरा पुराने जी सप्पल पोड़े ना तो छापरा बाए वे तकने हूँ ए तको जी हान रहा जेडे नो सप्पल लपड़े वे चेक कर सकते हो। ये साइज इन्होंने सप्पलों लोका लोका ही है लेकिन लपड़े काफ़ी ज़्यादा ने ए तको ठीक है। माशाअल्लाह नाज़रीन चेक कर सकते हैं किस टाइम असा दरिया ने बिल्कुल दंदे आई गए जिसकी किनारा आखने ठीक है। और इस व्यू चेक करो माशाअल्लाह कितना खूबसूरत है मंगला डैम आज़ाद कश्मीर ना चेक कर सकते हैं ठीक है। ए तक नाज़रीन चेक कर सकते कि हूँ दूसरी साइड पर आई गया पहले उस साइड पर इतना जोड़ा निके मच्छी लभने पे चेक कर सकते हैं। तो हूँ तुम दसा इस साइड पर जिथे कोई मच्छी इस साइड पर दसा कि जिथे कश्तियाँ वगैरह तो एक बड़ा बेड़ा खलता हुआ सी उस साइड पर जुले तकने कि साइड पर पानी कुछ जियां पहुँचा ए तो कोई जिथे आवाम जी है स्विमिंग भी करनी है मंगला डैम के अंदर ए चेक कर सकते हैं। खान साहब स्विमिंग करने पे पहले अस तक कैसी मच्छी लभने पे ठीक है। ए चेक करो पारू ला रहा है तैराकी भी जनाब एक बहुत चंगी चीज़ है। नाजरीन आए हूँ दूसरी साइड पर चेक कर सकते हो इतना बोटा वगैरह भी खलतियाँ तो और इस साइड पर तक सकते हो कि यासर साहब जो जनाब मच्छी लपड़ी देन इस वक्त तो पूछने क्या कोई कंडीशन है मंगला डैम नहीं इस वक्त क्या कोई सूरत हाल है पानी वगैरह की है चलना पे या को नहीं ए तो को डब्बे लाए हुए हैं ठीक है। और इतों जनाब अस हम ढले डायरैक्ट पुन रामे स्कूल ने नाल ए तक सकने बट्टा बनी तो रखा हुआ सेम मच्छी है चाल करसी ना बट्टा टाइप सी ठीक है। ये भी तकी सकने हो ये भी तकी सकने हो ये भी तकी सकने हो। ए जनाब यासर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक सा सुनाओ? अल्हम्दुलिल्लाह तो जनाब बंदे बाने ने भाई कोई आना 100 दाना पौड़िया कोई आना 80 पौड़े ने सही है। तो असा तो जदों भी आए खाली गए हैं बस कोई खाने वास्ते लभी जानी छोटी मोटी सही है। तो मैं आना पता नहीं बंदे झूठकियां मारने सही है इन्होंने को माफी दे सही है बनिया को ठीक है। असा तो रोज ही अचने बस कोई ना कोई खाने वास्ते कोई किलो 2 किलो 3 किलो ही जानी है माशाल्लाह सही है निजाम चल आंडी रोटी हो जानी है जबरदस्त जी अल्हम्दुलिल्लाह सही है। बकाया जनाब अली तक ही कनो कितना टाइम हो गया वहाँ? ए कोई 10 मिनट होए ना मसे आए हो ऐसा मतलब है तो इंशाल्लाह को अल्लाह बेहतर कर सी ते इंशाल्लाह कोई चाल शाल होई कोनी कोनी हाले पहलियां डोरां लाइयां ना बच्चे पर 3 लाइयां ने ते एक जेड़ा ना गुंडोया बुलाई है ठीक हो गया। हां ए चेक कर सकने जी डोरा लगियां वा साडे संगी भी बैठे ने इना कोल भी कोई इंटरव्यू शू घेनो सही है पुराने शिकारी अगे जुलियन जी तो जनाब तुसा इंजॉय करने तो अपने बेटे की भी नाल आंदा बने जी आप यासर साहब ने निका भी आया वा इन्होंने को सलाम दुआ करने अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या हाल है ठीक हो? कुधर आए हो? डैम डैम पर आए हो सही है मछलियाँ लपने आए हो इना ना सही है। चलो जी अच्छो अगे जुलने
तकने और मजीद इत्थै मच्छी ए जनाब और शिकारी बैठे भी इत्थै मच्छी लपने वाले इन्होंने को पुछने हैं कि क्या कोई लपड़िया ने कोई मछली वगैरह लपड़ी ने कौन जगह लपड़ी ने तो कितने की लपड़ी ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी? ठीक हो? ठीक ठाक। तो क्या कर रहे हो? मोबाइल चलाने पे या मच्छी लपने पे हो? मच्छी पकड़ने के। मच्छी लपने पे है तो किस सकने जी? तो कोई डोर मारने पे है तो कोई गई डोर। ठीक है एक अस बड़ा डूंगा ने बड़ा ख्याल रखा ने। ठीक है जी जनाब। तरह जहाज ने कोनी सही है वैसे था बहुत है फिर नुकसान हो सका ना। बिल्कुल बिल्कुल। नाज़रीन की दसो कि कितना टाइम हो गया संग आया वहाँ? असें को 20 मिनट हो गए। 20 मिनट हो गए ने जी। कोई मच्छी वगैरह कोई चाल चाल हुई है? चाल हुई है मच्छी कोनी जरा लगी। चलो अल्लाह करसी लगसी मच्छी है जगह बड़ी ज़बरदस्त है। बिल्कुल जी उधर आए तो मच्छी पौड़ी खड़ी। कितनी मच्छी पर लपड़ी ने उधर है? 1 किलो की नहीं ऐसी मल्ली दा 1-2 किलो नहीं। 1 किलो नहीं तो 2 किलो नहीं। हां 1-2-3 ते कोई आने कोई खराक शराक भी लगनी उस लाने या बगैर खराक लपने हो? ना कल मारी सी पोटा खराक। सही है 14 दाने लगे। 12-14 दाने। हां बड़ा शिकार किया ने जी? बस जी सही है। तो ऐ तक सकने जी आवाम बैठी हुई है मंगला डैम पर मच्छी लपने ते हल्ले मजीद पानी और चढ़सी उपर मजीद रौनक जड़ियां वध सन आवाम जी ज़्यादा तो ज़्यादा इसी इंजॉय करने का मच्छी लपने का। ठीक है हूँ जुलने जी वापस दूई साइड पर उसकी साइड दसी है हूँ जुलने पार मंदिर वाली साइड पर इतों मंदिर तो इन्ना दिसी रहा भी कि मंदिर जो डुबी गया। ठीक है और अच्छे सा जुलने हूँ वापस नाज़रीन तो को पावर ही बंदे बैठे हूँ जुलने उस पारली साइड पर तो तकने क्या कुछ सूरत हाल है उस साइड पर। नाज़रीन हूँ जुलने नालों नाल इस कसी ने दूसरी साइड पर क्योंकि उधर पानी आई गया क्रॉस ना करी सकने तो इतों जा उस पारली साइड पर। ठीक है इधर तक पार नवे शिकारी आई गए मच्छी लपड़ने का पहले कौन सुनाए हुए तो अच्छो साढ़े नाल तुहानू दसी वीडियो मंगला डैम की। पानी चढ़ना पाया असें फिर तो जाना पे सी पानी मजीद उच्ची जगह इतना पानी नहीं चढ़ना लेकिन इस साइड पर तक पानी अगे जा सी कि जो जगह ये इसी निस्बत बुन है और पानी इस जगह पर जल्दी आई जासी। ठीक है नाज़रीन आई गया डैम की दूसरी साइड पर चेक कर सकते हैं रार आई गया। पहले अस पारली साइड पर गए सा इस साइड पर। ठीक है हम अस आई गए रारली साइड पर तो इतों जुलना इस साइड पर तक्का कोई शिकार वगैरह होना पाया कोनी मछली ना ऐ तक सकने नाज़रीन निक्के भी आए हुए तो बड़े भी आए हुए तो आने चाल वगैरह कौन हुई है इस साइड पर। ठीक है मैं उसे अपडेट दिया अजकल चाल वगैरह कौन होनी भी उधर अगे पार ही गया उन्होंने यह जिला जी कुछ नहीं लगा तो ये किस्मत की गल होनी है। बाज़ जी मछली भी कोनी उपर चढ़नी अज पानी जो बिल्कुल खलता हुआ चेक कर सकने टाइम है ना और पानी काफ़ी स्पीड ना चढ़िया चेक करो माशाल्लाह यहाँ तो को डब्बे लाए हुए भाई ना। ठीक है नाज़रीन जुलने हम अगे तुम दसने मजीद इस साइड पर भी थोड़ा जहा व्यू चेक कर सकते इस टाइम इतना जो मंदिर वगैरह है वो जो डुबी गया। इस तो पहले वीडियोज़ तकियां सन कि इतना इस जगह पर सेम जगह पर इतना मंदिर होना सी और काफ़ी उच्चा सी वो भी इस टाइम डुबिया वा तो हम अस मजीद अगे जाने पानी जो और 2-3 दिन नहीं इस जगह बराबर हो जा सकने बिल्कुल। तो इस वक्त तक ही सकने आवाम जी है मंगला डैम पर काफ़ी ज़्यादा आई हुई है। मंगला डैम में पानी जो पिछले दिन काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होया उसकी वजह ये सी कि बारिशा वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा ही और उपर कोटली की तरफों गुलपुर ना कोई डैम है उधर बनता वा उस पानी खोली उड़ा क्योंकि उत्थे पानी काफ़ी ज़्यादा आया बारिशा की वजह तो और पहाड़ी इलाका है काफ़ी ज़्यादा तो जो बर्फ़ा वगैरह ना पानी है उस अलावा जितना भी पानी बारिशा होना वो सारा जी बुनी साइडा पर रचना निचली सतह पर रचना इस वजह तो जो मंगला डैम में पानी है वो भी काफ़ी ज़्यादा चढ़िया। इस वक्त चेक कर सकते हो कि जेडे परिंदे वगैरह ये अपने घर की तरफ जाई रहे शाम का टाइम होना पाया। नाज़रीन चेक कर सकते एक डब्बा लगा हुआ इतने इसमें चाल होनी भी है लाइव चाल तकी सकने डोर हिलनी भी तक डब्बे लगे हुए मछली लपने का इधर तो कोई एक डब्बा ही लगा हुआ ने। ठीक है उस बाद एक डब्बा लगा हुआ चेक कर सकने
और चेक कर सकते हैं माशाल्लाह ए तरीका डब्बा लगा हुआ है। ठीक है, हम तक नहीं इस पर शिकार होना है कोई नहीं होना। ए तक 3 डब्बे लगे हुए लेना वार। ए तक डब्बा पट्टी रहे ताज़ा करी रहे डब्बे की चेक कर सकते हैं। ठीक है, हम जुलने आ गया संग दसने आ गया मजीद वीडियो इस तक सनसैट ना माशाल्लाह कितना खूबसूरत व्यू ना पे सियाख ना व्यू। तको पापा डब्बा जड़ा बली देन तो दोबारा सड़सन इसकी इस पर चाल होनी भी सी तो मच्छी वगैरह जी चाल करते ले गई है तो हूँ ये दोबारा सड़सन डब्बा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल पापा, ठीक हो? अल्लाह ना शुक्र जी। कितनी ए तको नाज़रीन पापा डब्बा सटन लगे ने, डब्बा नहीं डोर ए तको डोर कितनी दूर गई है हम तकने क्या कुछ सूरत हाल हो सी कितनी देर होगी ने वहाँ? कोई घंटा की होया जी। घंटा आया। कोई चाल छाल आई है? होई है चाल पर होली हुई है। होली हुई है। ठीक है, चलो सटो डब्बा। नाजरीन दसने हैं कि जरा डब्बा है डोर सटने का क्या तरीका कार है। नाजरीन इस साइड पर भी काफ़ी ज़्यादा आवाम जी है बैठी हुई है। ठीक है, संग दसने हैं डायमंड दिंदे पर बंदे ही बंदे चेक करी सकने हो। इस साइड पर आई गया साऊं और इस उपर पार इलाका जड़ा ये कोठे ने इलाका है चेक कर सकते हो। इतने भी जी आवाम है वो भी काफ़ी ज़्यादा बैठी हुई है चेक करो तको। नाजरीन उम्मीद है दोस्तों की शॉर्ट वीडियो पसंद आई उसकी। अगर वीडियो पसंद आई है वीडियो की लाइक करो, चैनल की सब्सक्राइब करो। इंशाल्लाह मुलाकात हो सी नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।